सो हेलो गाइस, लेट्स लर्न हाउ टू क्लोज नॉइज़ इशू. ओके. सो जैसे यहाँ पे एक केस है जहाँ पे एक समीर करके कस्टमर का नाम है, नॉइज़ का इशू था. वहाँ पे इंजीनियर ने बेरिंग चेंज किया है और अकॉर्डिंगली उन्होंने फ़ोटो भी डाला हुआ है. ओके. सो ये चीज़ को हम लोग कैसे क्लोज़ करना है ऐप पे, वो चीज़ हम सीखेंगे. ठीक है. ये चीज़ आपको तो ऑन साइट मतलब जगह पे ही करना है, कस्टमर घर पे ही करना है इमीडिएटली. सो जो फर्स्ट कस्टमर ऑन ये समीर जो कस्टमर दिख रहे हैं मुझे, तो मैं उनसे समीर कस्टमर का मैं क्लोज़ करूँगा. तो ये जो स्पैनर एंड स्क्रू ड्राइवर जहाँ पे दिख रहा था वहाँ पे क्लिक करूँगा. ठीक है. यहाँ पे सारी डिटेल्स एक बार चेक करूँगा. जैसे मैंने पहले बताया, अपॉइंटमेंट, जैसे जब जो भी डेट पे आप विजिट करते हो वो डेट का अपॉइंटमेंट डालना है. ठीक है. और विजिट टुडे डालना है. सो ये आपको हर एक केस में करना है. ठीक है. सेव कर देना रिमार्क. देन विजिट डेट जब भी आप विजिट करके आते हो, यस अदर में करके आप उसको सेव करना है. तो बेसिकली आपको जो अपॉइंटमेंट और विजिट डेट आपको हर एक केस में करना है. ओके. देन अगेन आपको कॉल क्लोज करने के लिए कॉल कोड पे क्लिक करके आप अंदर घुस सकते हो. अगर आप स्टेटस चेक करो कि इसका सीरियल नंबर प्रॉपर है या नहीं है. ठीक है. ऑलरेडी फिल्ड है या नहीं है, प्रॉपरली सीरियल नंबर फाइन के साथ मैच करो और मटेरियल एक बार मटेरियल कोड चेक कर लो. स्टिल अगर मटेरियल फिर भी सही है, फिर भी हमें एक बार उसको वेरीफाई कर लेना है. यहाँ पे देखो ये ऑलरेडी सेव है सीरियल नंबर एक बार सेव हो गया. इनवॉइस डेट एंड FG दोनों सेव है. ठीक है. सो यहाँ पे सारे जो पैरामीटर्स है प्रॉपर थे, ऑलरेडी सेव किया गया है इंजीनियर के थ्रू. तो ये यहाँ पे वापस फिर से नहीं, एक बार आपने जो डेटा सेव कर दिया वो सेव ही रहेगा, उसको बार बार रिवर्ट नहीं कर सकते. जैसे मैं दिखा रहा हूँ, मैं ट्राई क्लिक करने की कोशिश कर रहा हूँ बट ये क्लिक नहीं हो रहा है. सो एक बार वो, इसलिए आपको बहुत केयरफुली डेटा पंच करना है. अगर जो भी इन्फॉर्मेशन है आपने जो देखा है वो प्रॉपरली एक बार ही एंटर होगा, उसके बाद आपको नेक्स्ट चांस नहीं मिलेगा. ठीक है. अभी रिपेयर में क्या करना है बेसिकली, जैसे यहाँ पे नॉइज़ का प्रॉब्लम था तो नॉइज़ इशू डाला. वहाँ पे इंजीनियर ने बेरिंग चेंज किया तो बेरिंग इशू डालना है अपने को. ओके. तो बेरिंग डैमेज या बेरिंग नॉइज़ हो गया. ठीक है. अगेन देन वहाँ पे आपको सब असेंबली पार्ट आपने क्या चेंज किया. देखो इंटरनल टेक्निकल एडजस्टमेंट कब करते हैं, जब आपने कुछ ग्रीसिंग किया उसके अंदर, या आपने कुछ उसमें अपने रीअसेंबली किया और समथिंग, तब मतलब वो री इंस्टॉल इंटरनल टेक्निकल एडजस्टमेंट डन करके ऑप्शन सिलेक्ट होगा. सब असेंबली पार्ट, लेट से आपने बेरिंग चेंज किया, सर्कलिप चेंज किया, आपने ओसी कनेक्टर चेंज किया, ऑल दिस पैरामीटर विल कम इन सब असेंबली पार्ट. मोटर हाउसिंग, लेट से आपने मोटर हाउसिंग कंप्लीट चेंज किया तो मोटर हाउसिंग सिलेक्ट करना है. तो ये केस में इंजीनियर ने सब असेंबली पार्ट चेंज किया, दैट इज़ बेरिंग. तो आपका ऑप्शन यहाँ पे जो नेक्स्ट ऑप्शन है कंजम्पशन मटेरियल, तो वहाँ पे बेरिंग सिलेक्ट करना है. जैसे कि रेनेसा में 2 बेरिंग यूज़ होते हैं मोस्टली, आपने दोनों चेंज किए होंगे तो 2 बेरिंग करके ऐड कर देना है. तो इस तरीके से आपका ऐड हो जाएगा. एक और चीज़ हम नॉइस के केस में हमेशा मिस करते हैं, जैसे कि रेनेसा मॉडल में, स्पेशली रेनेसा एंड स्टूडियो प्लस जो GV4 मॉडल एंड GV3 मॉडल में एक सर्कलिप यूज़ होता है, जो कि बहुत सारे इंजीनियर हमें से कंज्यूम नहीं करते हैं. ठीक है. तो आगे जा आपको ना ये चीज़ एक गलती, बिकॉज हमें हर एक चीज़ का एक हिसाब रखना पड़ता है, एक डॉक्यूमेंटेशन रखना पड़ता है. अगर आपको हमने आपको 10 उसी सर्कलिप दिया है या 10 उसी कनेक्टर दिया है, तो आप वो चीज़ को सिस्टम में कंज्यूम भी करो. बिकॉज आपको तो हमने असाइन कर दिया बट आपने उसको कंज्यूम नहीं किया, सिस्टम से कंज्यूम नहीं किया बट जाके फिजिकली कंज्यूम किया, तो फिर वो डिफरेंस आएगा. फिर हम एट द एंड हम लोग सिस्टम, हमें जो डेटा मिलता है वो इन्फॉर्मेशन सिस्टम से मिलती है. अगर वहीं पे आपने गड़बड़ किया तो वो चीज़ का आगे जाके हो सकता है वो चीज़ें सही नहीं हो. तो बेटर रहेगा जो चीज़ आप कंज्यूम कर रहे हो वो चीज़ आप यहाँ पे सिस्टम से भी कंज्यूम करो. ओके. सो नेक्स्ट इज अगेन नॉइज़ को हम लोग इसको नॉइज़ का जो पार्ट है वहाँ पे हम जो एक रीअसेंबली करके, बिकॉज आप फ़ैन को रीअसेंबल करोगे तो रीअसेंबल द फ़ैन, ये आपको ऑप्शन सेलेक्ट करना है और वहाँ पे जाके क्लोज करना है. तो इंटरनल यहाँ पे देखो, यहाँ पे सब असेंबली पार्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो इनके से फ्यूचर में ऑप्शन आएगा. ठीक है. तो यहाँ से जाके आपको सब असेंबली पार्ट चेक करना है. तो फिलहाल हम लोग अभी ये चीज़ को कैसे क्लोज करेंगे, सिम्टम रिपेयर डिफेक्ट में हम जाएंगे और नॉइज़ ये बेरिंग डैमेज वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे. ओके. सॉरी, इसमें आएगा सर्कलिप इशू करके आएगा इसमें. सर्कलिप, देखो सर्कलिप इशू, सर्कलिप शिफ्ट अप फ्रॉम द, ये जो ऑप्शन एक्चुअली क्या हमें सर्कलिप कंज्यूम करना है बेसिकली, बिकॉज ये ऑप्शन में आपको टाइमिंग दिखा रहा है बिकॉज वो प्रीवियस ऑप्शन शो नहीं कर रहा है. बट फ्यूचर में आपको रीअसेंबली वाले चीज़ में जाके आपको वो चीज़ को शिफ्ट आपको कंज्यूम करना है. तो सर्कलिप इशू जाऊँगा, सर्कलिप इशू में यहाँ पे सब असेंबली पार्ट का मेरे पास ऑप्शन आ रहा. ठीक है. इसके बाद मैंने मटेरियल जो है वहाँ पे मैंने सर्कलिप पिन कंज्यूम किया, कितना किया, 1 किया, हो सकता है आपने 2 किया हो, 3 किया हो. अकॉर्डिंगली आपको सर्कलिप पिन को कंज्यूम करना है. जैसे आप कंज्यूम करोगे दोनों पिन आपके यहाँ पे आ जाएंगे, दोनों पार्ट बेरिंग एंड सर्कलिप दोनों आ जाएगा. सो ये चीज़ को आपको बहुत केयरफुली आपको डालना है, बिकॉज हमने बहुत टाइम लोग छोटी जैसी चीज़ें, जैसे आपका डिफ्यूज़र हो गया वो आप कंज्यूम नहीं करते हो. अगेन आपका OC कनेक्टर हो गया, आपका सर्कलिप हो गया, बेरिंग मोस्टली आप कंज्यूम करते हो सिस्टम से. बड़े छोटे मोटे चीज़ें ना आप उसको भूल जाते हो या उसको दिखाते नहीं हो. सो ये चीज़ें आगे जाके छोटे छोटे चीज़ें बड़े इंपैक्ट डालती हैं. ठीक है. बिकॉज इसका रीज़न क्या है, आपकी जो इन्वेंट्री है उसके अंदर वो चीज़ जैसे हमने बोला कि वो आपके पास 20 सर्कलिप पड़े हुए हैं, बट आपने क्या है उसको सिस्टम से कंज्यूम नहीं किया, आपने फिजिकली उसको कंज्यूम करके ख़त्म कर दिया. तो एटमबर्ग एट द एंड सिस्टम में जो डेटा है उसको रेफर करेगी, नॉट योर डेटा. ओके. सो आपको यहाँ से 101% कंज्यूम करना है और टिकट को उस तरह से क्लोज करना है. ठीक है. टेक्नीशियन डेट रिपेयर कंप्लीटेड, बिकॉज आपका काम कंप्लीट हो गया है. कब कंप्लीट हुआ है, 3 तारीख को कंप्लीट हुआ है, डन. एंड देन सॉरी
रिपेयर कंप्लीट करके सेव करना है। जैसे आप सेव करोगे अगर ये ग्रे आउट हो जाएगा, मतलब हाइड हो जाएगा, देन यहाँ पे नीचे वारंटी जैसे आप कॉल क्लोज करके ऑप्शन दिख रहा है, तब यहाँ टिकट क्लोज करके बाय डिफॉल्ट क्लोज कर सकते हो। सो इस तरीके से हमें कुछ टिकट क्लोज करना है। सो मेक श्योर दैट आप ये गलतियाँ ना करो जो हमने डिस्कस किया है। ओके, थैंक यू सो मच गाइस।